माँ गुरु के चरणों में कोटि कोटि नमन। आज ब्रह्म शक्ति शोध एवं सेवा संस्थान आपके कल्याण के लिए लेकर आए हैं आयुर्वेद महासागर का दुर्लभ रत्न पीपली कल्प। पीपली गरम मसाले में पड़ने वाली एक दिव्य औषधि है जिसे लगभग सभी जानते हैं। बड़ी पीपली मसाले में प्रयोग होती है और छोटी पीपली जो बीज रहित होती है उसे हमें औषधि में प्रयोग करना है। पीपली सभी किराने की दुकान तथा पंसारी के यहाँ सरलता से प्राप्त होने वाली औषधि है। यह आयुर्वेद के त्रिकटु में भी इस्तेमाल की जाती है। वैसे तो आयुर्वेद में चमत्कारिक लाभ पहुंचाने वाली दिव्य वनौषधि कल्पों का अत्यंत गोपनीय भंडार है। आयुर्वेद महासागर से प्राप्त दुर्लभ रत्नों से हम लाए हैं आप सबके कल्याण के लिए चमत्कारिक प्रभाव वाला पीपली कल्प। इस पीपली कल्प के विधिवत प्रयोग करने से क्षय रोग यानी टीबी, पांचों प्रकार की खांसी, पांचों प्रकार के श्वास एवं असाध्य पीलिया रोग भी समाप्त हो जाता है। यह हमारा वर्षों का आजमाया हुआ दिव्य प्रयोग है जो अत्यंत लाभदायक है। इस कल्प को पहले दिन 5 पीपली से प्रारंभ करना है और प्रतिदिन 3-3 पीपली बढ़ाते हुए 8 दिन तक प्रयोग करना है। फिर 9वें दिन से 3-3 पीपली को कम करते हुए 15वें दिन 5 पीपली पर लाकर के प्रयोग को बंद कर देना है। देसी गाय के आधा लीटर दूध में पीपलियों को डालकर धीमी आंच में हमें आग पर चढ़ा देना है और धीरे धीरे उबालना है। जब दूध आधा रह जाए तब उसे निकालकर छानकर पीपलियों को चबाते हुए थोड़ी सी मिश्री दूध में मिलाकर हमें धीरे धीरे कुनकुनाही उसे पीते जाना है। यह प्रयोग प्रातःकाल खाली पेट करें और इसको पीने के बाद 1 घंटे तक कुछ न खाएं। इस कल्प के प्रयोग से प्रथम दिन से ही लाभ दिखाई देना पड़ जाता है, परंतु रोग पुराना तथा असाध्य होने के कारण यदि पूर्ण लाभ नहीं प्राप्त हो रहा तो 15 दिन के बाद प्रयोग को पुनः दोहराया जा सकता है। ऐसे बहुत से दिव्य कल्पों के बारे में जानने के लिए ब्रह्म शक्ति रहस्य वेद विज्ञान चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे हमारे साथ जुड़े रहें। धन्यवाद।